الرحمن الرحيم الحمد لله الملك الحق المبين خاسم الجبارين مدرك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المؤيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الربوية والجود التعقبية والنقابة الناقبية والحيبة الأسكرية لا قائم بلا حاك اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سب ساتھ مل کے امام سبحانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائلا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها سهيلا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها لهم أعين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون فقد قال إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام صل على محمد وآل بسم الله الرحمن الرحيم فمن عرف فاطمة حق معرفتها فمن أدرك ليلة القدر فإنما سميت فاطمة لأنك خلق فتم عن معرفتها حاضرين مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری عزیز مائر بہنیں سورہ آراف کی 179 نمبر کی آیت 179 نمبر کی آیت اور چھٹے امام کی ایک حدیث کو میں نے سنام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے عزیزو اس آیت میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ جنات اور انسان کی اکثریت کو ہم جہنم میں ڈال دیں گے یا یہ کہیے کہ اکثریت کے لیے ہم نے جہنم کی آگ کو خلق کیا ہے انہیں جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے گا اب اگر خدا یہیں سے بات کو ختم کر دیتا کہ اکثریت جہنم میں جائے گی تو اعتراض کا لوگوں کو موقع مل جاتا کہ پروردگارہ تو پہلے وجہ بتا دے کیوں اکثریت کو تو جہنم میں ڈال دے گا
जबकि खुदा वो मोहब्बत करने वाला माबूद है कि जब हजरत नूह कूजे बना रहे थे तो जिब्राइल अल्लाह की तरफ से हजरत नूह के पास आए और आने के बाद कहा कि नूह नबी से कहा कि मैं आपके कूजे को खरीदना चाहता हूं। दास्तान हाय परागंदा दस्तगैब शिराजी की किताब। जब कूजे खरीदना चाहते थे जिब्राइल, हजरत नूह ने जब कूजे दे दिए तो नूह के सामने हजरत जिब्राइल जो थे वो कूजों को खरीद के तोड़ने लगे। हजरत नूह ने कहा कि ऐ खरीदार, तू कूजों को तोड़ क्यों रहा है? जिब्राइल कहते कि मैंने तो ये कूजे खरीद के ले लिए हैं, अब ये कूजों का मालिक मैं हूं, मैं जो भी कहूं, मैंने तो इस कूजों को तुझसे खरीद लिया है। हजरत नूह कहते कि चूंकि मैंने इन कूजों को बनाया है, मैं इन कूजों को बनाने वाला हूं, मुझे इससे मोहब्बत है, मेरे सामने कम अज कम तू इसको न तोड़। तो जिब्राइल ने कहा था कि ऐ नूह नबी, एक कूजे को बनाने के बाद आपको इससे मोहब्बत हो गई, आप खुदा से बददुआ कर रहे हैं कि परवरदिगारा इस गुनहगारों पर तू अजाब नाजिल कर दे। तो हजरत नूह 3 दिन तक गिरिया करते रहे। यही वजह के हजरत नूह का नाम नोहा करने वाले, इसके ऊपर से नूह पड़ गया। अजीजो अभी आयत का तर्जुमा नामुकम्मल है। मैंने जो पूरी आयत बयान की, वलकद ज़रअना ले जहन्नम कतीरम मिनल जिन्न वल इंस, खुदा कहता है कि अक्सरियत जिन्नात और इंसान की जहन्नम में डाल दी जाएगी। यहां से बात को फुल स्टॉप नहीं लगाया गया, बात को खत्म नहीं कर दिया गया। क्या वजह? खुदा बता रहा है, लहुम कुलूब ला यफ़क़हून बिहा, लहुम आयुन ला युबसिरून बिहा, लहुम आदानुन ला यस्मऊन बिहा, उलाएका कल अनआम बल हुम अज़ल, उलाएका हुमुल गाफिलून। अब खुदा इसकी वजह बता रहा है। सूरह आराफ की 179 नंबर की आयत, परवरदिगार आलम कहता है कि हमने इनको दिल दिए हैं लेकिन वो गौर और फिक्र नहीं करते हैं। लहुम अयुन ला युबसिरून बिहा, हमने आंखें दी हैं लेकिन वो आंखों से देखते नहीं है। लहुम आज़ान ला यस्मऊन बिहा, हमने उनको कान दिए लेकिन ये कानों से सुनते नहीं है। ओलाएका कल अनआम, ये जानवरों की तरह से है। फिर खुदा कहते हैं नहीं, बल हुम अज़ल, ये जानवरों से भी बदतर है। ओलाएका हुमुल गाफिलून, ये लोग गफलत में पड़े हुए हैं। अब जब इंसान गफलत में पड़ जाता है, जब इंसान दिल होने के बावजूद गौर और फिक्र न करे, आंखें होने के बावजूद देखे नहीं, कान होने के बावजूद सुने नहीं, यानी क्या? जाहिरन इंसान अंधा नहीं होता है, जाहिरन देखता है, सब कुछ देखता है, हक उसे नहीं दिखता है, सब सुनता है, हक को नहीं सुन सकता, उसके कान पर पर्दे पड़े हुए। इसे कहते हैं दिल का मर जाना। और अल्लाह के रसूल कहते हैं कि मुर्दा दिलों की निशानी कैसे पता चले हमारे दिल मर गए हैं? सब कहते हैं कि हमारे दिल जिंदा। अब देखिए दिल का जिंदा होना कितना ज्यादा जरूरी है। कहते बिहारुल अनवार वॉल्यूम नंबर 77 नंबर की जिल्द और सफा नंबर 88 नंबर का सफा, रिसालत मावी इरशाद फरमाते हैं कि इंसान के लिए अपने जिस्म के साथ खुदा की तरफ रगबत करने से या खुदा की तरफ आगे बढ़ने से ज्यादा बेहतर है कि अपने दिल से खुदा की तरफ आगे बढ़े। यानी जिस्म का आगे बढ़ना ज्यादा जरूरी है दिल का। तो अल्लाह के रसूल कहते हैं कि अपने दिलों के जरिए से अल्लाह की तरफ हरकत करो, ना कि अपने जिस्मों के जरिए से। कभी होता है जिस्म से तो हम हरकत कर लेते हैं लेकिन दिल खुदा की याद के लिए आमादा नहीं होता है, दिल खुदा की याद के लिए तैयार नहीं होता। तो अल्लाह के रसूल कहते हैं कि जिस्मों को थकाने से बेहतर है कि अपने दिलों से खुदा का कसद करो, न कि जिस्मों से खुदा का कसद किया जाता है। और इसीलिए मिश्कातुल अनवार सफा नंबर 257 नंबर का सफा, छठे इमाम ये इरशाद फरमाते हैं कि परवरदिगारे आलम तुम्हारे चेहरों की तरफ नहीं देखता, परवरदिगारे आलम तुम्हारे माल की तरफ नहीं देखता, परवरदिगार तुम्हारे दिलों की तरफ देखता है। यानी दिल इतना ज्यादा अहमियत रखता है कि दिल जिंदा होना चाहिए। अब दिल मुर्दा कैसे हो जाते हैं, मुर्दा दिलों को पहचाना कैसे जाए? कहते कि अल्लाह के रसूल से जब किसी ने पूछा था, देखिए दिल की वैल्यू क्या है, दिल की अहमियत क्या है, दिल की जिंदगी की अहमियत क्या है,
जाहिरन तो एक इंसान जिंदा है लेकिन दिल मर जाता है तो वो चलती फिरती लाश की तरह से होता है। लोग कहते जिंदा है लेकिन अंदर से वो मर चुका होता है, क्योंकि दिल इसका जिंदा नहीं है, दिल मर चुका है। पता कैसे चले दिल कैसे मर जाता है? तो रसूल अल्लाह ने कहा कि 10 वजूहात है, 10 रीजन है, 10 वजह है, 10 इल्लत है, 10 असबाब है दिलों के मर जाने की। 10 निशानियों के जरिए से तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारा दिल मर गया है। अगर ये 10 निशानियां तुम्हारे अंदर पाई जाए तो गोया तुम्हारा दिल मर गया है। इन 10 में से अगर कोई 1 निशानी पाई जाए फिर भी दिल मर जाता है। अब मुर्दा दिलों को जिंदा कैसे किया जाए ये एक अलग बहस है। पहले तो आज के इस मजलिस से मौजू हम शुरू करेंगे कि मुर्दा दिलों की निशानियां कौन कौन सी है, मुर्दा दिलों को पहचाना कैसे जाए, मुर्दा दिलों की शनाख्त क्या है। रोजाना एक एक निशानी पर इंशाल्लाह हम गुफ्तगू करेंगे। मेरी अजीज माए बहने, रिसालत नाम से जब ये सवाल पूछा गया कि या रसूल अल्लाह बताइए खुदा कहाँ पे रहता है, अल्लाह के रसूल ने कहा कि खुदा मोमिन बंदों के दिल में रहता है। यानी न खुदा अर्श पे है न खुदा फर्श पे है। अगर परवरदिगारे आलम हर जगह पर मौजूद है, इसकी कुदरत के करिश्मे तमाम जगहों पर मौजूद है, लेकिन खुसूसी खुदा के रहने की जगह कहां? कल्बे मोमिन, मोमिन का दिल, जहां पे खुदा बसता है, जहां पे खुदा रहता है। क्या हर मोमिन के दिल में खुदा रहता है? अल्लाह के रसूल कहते नहीं, वो मोमिन के जिसका दिल नर्म होता है, वो मोमिन जो मुतवाज़े होता है, वो मोमिन जो बावकार होता है, वो मोमिन जो खाकसार होता है, उसके दिल में परवरदिगारे आलम जो है वो बस जाया करता है, उसके दिलों में परवरदिगारे आलम जो है वो रहता है। और मेरी अजीज माँ बहने, मुर्दा दिलों की निशानियां असल में हमारा मौजू है। आइए आज चूंकि तमहीदी मजलिस से आज मेरी पहली मजलिस से, तो आइए आज पहली वजह को बयान करते हुए हम आगे बढ़े कि अल्लाह के रसूल ने जब असहाब ने ये वजह पूछी कि या रसूल अल्लाह बताइए मुर्दा दिलों की निशानी कौन सी, अल्लाह के रसूल ने कहा कि मुर्दा दिलों को 10 निशानियों से पहचाना जाता है। सबसे पहली निशानी मुर्दा दिल की ये है, जब इंसान का दिल मर जाता है तुमने खुदा की मारेफत तो हासिल कर ली लेकिन अल्लाह की इतात नहीं की। जब बंदा मारेफत हासिल करने के बाद अल्लाह की इतात की मंजिल पर ना आए तो उसका दिल मर जाता है। आज पहला स्टेप है दिल मुर्दा होने की निशानी। कैसे दिल मुर्दा हो जाता है? जब बंदा अल्लाह की मारिफत हासिल करने के बाद अल्लाह की इताअत न करे तो दिल मर जाया करते हैं। परवरदिगारा हम चाहते हैं हमारे मुर्दा दिलों को जिंदा करे। तेरी मारिफत तो हासिल कर ली, अब हम तेरी इताअत करना चाहते हैं। परवरदिगार तू बता कि हम तेरी इताअत कैसे करें? तो आइए कुरान मजीद और अहलुल बैत। परवरदिगार आलम कुरान मजीद सूरह आले इमरान की 31 नंबर की आयत, 31 नंबर की आयत इरशाद रब्बुल इज्जत हो रहा है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी वल्लाहु युहिब्बुकुम अल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम। परवरदिगार आलम इताअत का एक रास्ता बता रहा है। परवरदिगार आलम कहते हैं कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, मेरे हबीब जो लोग ये कहते हैं कि महबूद हम तुझसे मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत का दावा हम सब करते हैं ना, परवरदिगार हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। खुदा कुरान में कहता है मेरे हबीब उनसे कह दो जो ये कहते कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, मेरे हबीब उनसे कह दो जो ये कहते कि हम माबूद से मोहब्बत करते, अगर मोहब्बत है तुम्हारे दिल में खुदा की तो फत्तबिउनी, तुम्हें चाहिए कि तुम रसूल की इताअत करो। फत्तबिउनी मेरे हबीब वो तेरी इताअत करे, वल्लाहु युहिब्बुकुम अल्लाह, अगर तुमने रसूल की इताअत की, रसूल की पैरवी की तो परवरदिगार आलम भी तुमसे मोहब्बत करेगा, व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, यानी कि रसूल की इताअत। आइए रसूल की इताअत करते हुए अल्लाह के रसूल ने अपनी जिंदगी में जिस बेटी के बारे में लोगों को इतना आशना कराया, इतना आशना कराया कि अल्लाह के रसूल की मुसलसल और मुतवातिर हदीसें हमारे सामने आई। कभी अल्लाह के रसूल ने कहा कि फातिमा तो बिज़त मिन्नी मन आजाहा फकद आजानी, फातिमा मेरा जुज है, मेरे जिगर का जुज नहीं, मेरी रिसालत का जुज है, फातिमा मेरा जुज है, मन आजाहा फकद आजानी,
जिसने फातिमा को अजियत दी उसने मुझे अजियत दी। कभी अल्लाह के रसूल ने कहा या फातिमतो इन्नल्लाह यग़ज़िबु लिग़ज़बिका व यरज़ा लिरज़ाके, ऐ बेटी फातिमा जब तू गजबनाक होती है तो खुदा गजबनाक होता है, ऐ बेटी फातिमा जब तू राजी होती है तो परवरदिगारे आलम भी राजी होता है। और यही शहजादी कौन है? देखिए अय्याम अज़ा की, ये अय्याम फातिमिया की जो मजलिसों में हम और आप शिरकत करने के लिए आए हैं, सबसे पहले तो मुझे और आपको इस बात का पता होना चाहिए जिस बीबी की मजलिसों में हम और आप शिरकत करने के लिए आए हैं इस फर्श-ए-अज़ा पर कौन कौन आके बैठा है, कौन कौन आके बैठा है? जाहिरन एक मजमा है जो यहाँ पे आके बैठा है, लेकिन एक नूरानी खिलकत है जो इस फर्श पे आके बैठी है। और वो कौन कौन है? आयतुल्ला गुल पायगामी कहते हैं जिस मजलिस का उन्वान बीबी फातिमा जहरा हो, जो मजलिस का टाइटल बीबी फातिमा जहरा हो, जो बीबी के नाम से मजलिसे हो, वहां पे चहरदा मासूमी आते हैं। हत्ता के ये बातें सिर्फ बताने की नहीं है, जिंदगी में अमल करके हमारे मराजे कराम ने बताया। कहते हैं कि अगर उल्मा की जिंदगी को देखा जाए तो मेरी अजीज माँ बहन रिवायत ये कहती है कि आयतुल्ला जवाद तबरेजी अल्लाह मकाम हूँ, अभी 2006 में इनका इंतकाल हुआ है, 2006 में जिनका इंतकाल हुआ है हमारे बहुत करीब के मर जाए, इतने पहले गुजरे हुए नहीं है 2006 में जिनका इंतकाल हुआ। कहते आयतुल्ला जवाद तबरेजी अल्लाह मकाम हूँ, खुद अय्याम अज़ा की अय्याम फातिमिया की मजलिसों में शिरकत करते थे। न सिर्फ ये कि शिरकत करते थे, देखिए जब हम और आप मजलिस में जाते हैं तो कुछ एक्सपेक्टेशन होते हमारे, हम चाहे ऐसी जगह मिलनी चाहिए, आराम वाली होनी चाहिए, कम जगह हो तो बैठने पर तैयार नहीं होते हैं, बच्चों को साथ लेके बैठे तो दूसरे भी डिस्टर्ब होते रहते हैं। आयतुल्ला जवाद तबरेजी अल्लाह मकाम हूँ, खुदा उनके दर्जात को बुलंद करे। आप देखिए ये जब जाते थे बीबी की मजलिसों में शिरकत करते थे, एक आम इंसान की तरह से मर्जा होने के बावजूद, इतने बड़े आलिम होने के बावजूद जब जुलूस में शिरकत करते थे किसी को पता नहीं चलता था ये आयतुल्ला जवाद तबरेजी है, क्यों? पैरों से नाले उतार देते थे। जबकि सख्त गर्मी के जमाने में जब कुंभ में अय्याम फातिमा का जुलूस निकलता था और इतनी शदीद गर्मी होती थी पैरों में जूते नहीं पहनते थे, इतना बड़ा मर्जा होके पाँव बरहना तपती हुई सड़कों पर जुलूस में शामिल होते थे और बीबी फातिमा जहरा की उन मजलिसों में शिरकत करते थे, एक आम मातमी की तरह से, एक आम आजादार की तरह से। कहते हैं कि ये किसकी मजलिस है, ये किसका मातम है? जिस बीबी की मजलिस के लिए आए, जिस बीबी का गम मनाने के लिए आए। और अजीजों ये कौन शहजादी है? ये वो बीबी है कि जिसके लिए छठे इमाम की हदीस मैंने सरनामे कलाम के तौर पे तिलावत की कि छठे इमाम कहते कि फमन अरफ हक मारिफतहा, अगर किसी ने मेरी जद्दा की मारिफत को हासिल कर लिया, फमन अदरक लैलतुल कद्र, गोया उसने लैलतुल कद्र को दर्क कर लिया, उसने शबे कद्र को पा लिया। और फिर छठे इमाम कहते हैं कि इनका नाम फातिमा इसीलिए रखा गया है कि इनकी मारिफत से लोगों को जुदा रखा गया है, लोग इनकी मुकम्मल मारिफत नहीं हासिल कर सकते। कैसे हम उस बीवी की मुकम्मल मारिफत को हासिल कर सकते हैं कि ये वो शहजादी कौनैन है कि रिवायत ये कहती है कि तोहफतु जहरा, बीवी फातिमा जहरा के जो तोहफे हैं, जिस किताब से मैं इस रिवायत को बयान कर रही हूँ, कहते हैं कि आयतुल्ला अगर तौबानी बयान करते हैं सफा नंबर 42 के ऊपर, कहते कि एक दिन अल्लाह के रसूल ने अपने असहाब को इस हद तक जिहाद में शिरकत की तरगीब दिलाई, इस हद तक लोगों के जहनों को बेदार किया कि जिहाद करने में कितना ज्यादा सवाब है। और जैसे ही अल्लाह के रसूल ने लोगों के जहनों को जिहाद की तरफ आमादा किया, जिहाद के फजाइल बयान किए, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की खुशनुदी के लिए अल्लाह के रास्ते में शहादत के दर्जे पर फायज होना, फी सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए जाना कितना ज्यादा सवाब है,
और जब अल्लाह के रसूल ने इतनी ज्यादा तरगीब दिलाई तो औरतों के दिल में भी वो शहादत का दर्जा पाने की या वो सवाब पाने की तमन्ना और हसरत पैदा हुई। एक आम औरत के दिल में ये हसरत पैदा हो तो बात समझ में आ सकती है, लेकिन शहजादी कौन है जिसकी पूरी पूरी रात इबादतों में गुजर जाया करती थी। ये वो बीवी है जो पूरी पूरी रात मुसल्ले पर इबादत के लिए गुजार देती थी, और ये वो शहजादी है कि जब बादे नमाज़े सुबह अपने घर के कामों में मशगूल होती थी तो जब हाथों से चक्की चलाती थी तो खून बहने लगता था, हाथों में छाले पड़ गए थे, एक हाथ से हसनैन का झूला झुलाती थी, गोद में अपने छोटे बेटे हुसैन को लेके बैठती थी, एक साथ कभी बड़े छोटे बेटे को झूला झुलाना, बड़े बेटे को अपनी गोद में लेना, अपने हाथों से चक्की चलाना और हाथों से छालों से खून का बहना। और दुनिया का कोई भी बाप बेटी को इस हाल में देखे तो क्या करेगा, बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। बेटी बाप के जिगर का टुकड़ा होती है, लेकिन तो फातिमा तो बेइज्जत उम्मीनी है, फातिमा रिसालत का जुज है। और रसूल अल्लाह ने क्या कहा, मेरे और आपके लिए, बीबी के लिए नहीं, फातिमा दुनिया की सख्तियों को बर्दाश्त करो ताकि आखिरत की हलावतें और मिठास तुम्हें नसीब हो जाए। वो बीबी जिसने इतनी जद्दोजहद की, इतनी कोशिश की, इतनी मेहनत की इबादतों के लिए, वो एक नूरी मखलूक थी, और इसीलिए शहजादी फातिमा जहरा का एक नाम है हौरा इंसिया। इंसानी शक्ल में एक हूर थी, और इसकी तशरीह इंशाल्लाह मैं आगे बयान करूंगी इमाम की हदीस की रोशनी में कि क्यों बीबी हौरा इंसिया थी, इंसानी शक्ल में कैसे शहजादी कौन हूर थी। लेकिन वापस पलट, ये बात कहां से चली थी, जब रसूल अल्लाह ने लोगों को शहादत के बारे में तरगीब दिलाई और औरतों के दिल में तो आया ये ख्याल, लेकिन शहजादी कौन आगे बढ़ी, कहते बाबा क्या ये शहीदों का सवाब सिर्फ मर्दों को मिले, हम औरतें महरूम रह जाए। यानी शहजादी कौन बताना चाहती है, क्या बीबी को नहीं पता था कि मर्दों के लिए मैदान में जाना जिहाद है, औरतों के लिए तो मैदान में नहीं जा सकती, लेकिन बीबी बताना चाहती है कि औरत भी चाहती है कि जन्नत में मर्दों से कम मर्तबे पर न रहे, ये भी जन्नत के बुलंद तरीन दर्जों पर पाइज हो। बाबा क्या ये सवाब औरतों को नहीं मिल सकता, हम औरतें तो जिहाद के सवाब से महरूम रह जाएगी। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि ऐ बेटी फातिमा, चूंकि औरत को इस्लाम ने क्या कहा है, हदीस अभी नामुकम्मल है, औरत को कहा एक फूल की तरह से है, मौलाए कायनात यही कहते हैं, औरत एक फूल की तरह से है, उसकी ताकत से ज्यादा उस पर तकलीफ न डालो, उसको ज्यादा जहमतों में मुब्तला न करो, औरतें बड़ी नाजुक होती है। अल्लाह के रसूल कहते बेटी फातिमा कोई ऐसा अमल बताऊं कि जो अमल करने के हवाले से ज्यादा मुश्किल भी न हो और सवाब के हवाले से बहुत ज्यादा अजर रखता हो। कहा जी बाबा जरूर आप हमें वो अमल बताइए ताकि हम औरतें भी उस पर अमल पैदा हो सके। तो फिर अल्लाह के रसूल ने कहा कि तुम औरतों के लिए जिहाद का सवाब अगर तुम्हें चाहिए तो तुम औरतों को चाहिए कि जब तुम नमाज शब के लिए बेदार हो जाओ तो नमाज वित्र की जो एक आखिरी रकात होती है, वशफ ए वल वत्र, सूरे फज्र में खुदा जिसकी कसम खा रहा है, वशफ ए वल वित्र, जब वित्र की नमाज आए तो नमाज वित्र में जो दो सजदे होते हैं सजदे में जाए और पांच पांच मर्तबा हर सजदे में अगर इस जुमले को दोहराए तो ऐ बेटी फातिमा जहरा परवरदिगार आलम उसे शहादत के दर्जे पर फाइज करेगा। अगर उसी रात मर गई तो वो शहीद के दर्जे पर फाइज होगी, खुदावंद आलम उसकी तमाम दुआओं को मुस्तजाब करेगा, खुदावंद आलम उसके तमाम गुनाहों को बख्श देगा। और वो पांच मर्तबा दोहराने वाली दुआ सुब्बुहुन कुद्दुसुन रब्बुल मलाइकते वर्रूह, ए बेटी फातिमा अगर कोई वत्र के दो सजदे में ये छोटी सी दुआ पांच पांच मर्तबा दोनों सजदों में पड़े तो परवरदिगार आलम जो है उसे तीन चीजें इनायत करेगा, दुआएं मुस्तजाब होगी, उसके गुनाह माफ हो जाएंगे,
उसी रात मर गई तो शहादत के दर्जे पर फायज होगी। यकीनन मेरी अजीज माए बहने, ये वो शहजादी कौनैन है जिसने एक ऐसी जिंदगी गुजारी जो रोल मॉडल नमूने अमल हम औरतों के लिए। रोजाना इंशाल्लाह हम बीबी की जिंदगी के एक एक पहलू पर नजर डालेंगे, लेकिन उस बीबी को समझना, छठे इमाम कहते हैं फमन अदरक लैलतुल कद्र, अगर किसी ने मारिफत के साथ बीबी को समझ लिया गोया उसने शबे कद्र को दर्क कर लिया। और कोई नहीं समझ सकता शहजादी कौनैन को। बीबी की जिंदगी तो जिंदगी, लेकिन मसाइब और शहादत, मुझे दिल पे हाथ रख के बताना, एक औरत के लिए जिसके मायके की तरफ से तमाम रिश्ते एक बाबा ही हो, जब बाबा दुनिया छोड़ के चला जाए वो औरत अपने हम राज किसे बनाती है, अपने राज को किससे बताती है? बच्चे तो अभी बहुत छोटे हैं। अली जैसा जिसका मेहरबान शौहर हो, दुनिया में ऐसा रिश्ता और ऐसा जोड़ा आपको नहीं मिलेगा। और जोड़े दुनिया में तय होते हैं, ये जोड़ा आसमान पे तय हुआ, ये निकाह आसमान पे हुआ, ये नूर से नूर का रिश्ता है। खुद परवरदिगार आलम ने बीबी फातिमा जहरा से मौला कायनात का अक्द पड़ा है। ये कोई मामूली रिश्ता नहीं है, दुनिया के रिश्तों से इसको न कंपेयर कीजिए, ये एक रूहानी रिश्ता है। बीबी किससे बयान करे? अपने हमराज अपने शौहर अली से बताना चाहिए ना, लेकिन बीबी ने नहीं बताया। क्यों नहीं बताया? कहते कि एक दिन जब जनाब फिजा घर के दरवाजे पर पहुंची, किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी है, नूरी मखलूक है, पता है कौन आया है दरवाजे पर? मौला के आने का वक्त है, चाहती है जनाब फिजा दरवाजा खोले। बीबी की पसलियां टूट गई है, और आयतुल्ला बशीर हुसैन नजफी कहते कि दोनों तरफ की पसलियां टूट गई थी बीबी की, न दाएं पहलू सो पाती थी न बाएं पहलू सो पाती थी। जनाब फिजा चाहती है दरवाजा खोले तो बीबी ने कहा फिजा रुक जाओ, चाहती हूं कि मैं दरवाजा खोलूं। एक हाथ अपनी पसलियों पे रखा, एक हाथ से असा को संभाला, सर के बाल सफेद, कमर झुकी हुई, मारिख बता दे बीबी की उम्र कितनी है, ये तो कोई बुढ़िया की अलामत है। मारिक तो नहीं, 18 साल का सिन है बीबी का। खुदा औलादों को सलामत रखे, 18 साल में अभी बेटी की शादी भी नहीं हुई होती है। खुदा बच्चों की किस्मत बेहतरीन बनाए, लेकिन हमारे रसूल की बेटी को 18 साल में मसाइब ने इतना जहीन बना दिया, 80 साल की उम्र में
अजरकुम अल्लाह। इसी तरह बाबा जुबलन मसाइब में रोने में कभी शर्म न करना, कभी कंजूसी न करना, अपनी आवाजों को नामे फातिमा जहरा पर आजाद छोड़ना जिन्हें कब्रों में रोशन चराग चाहिए, क्योंकि 11 बेटों की माँ इनके 11 बेटे पुरस्कार लेने के लिए आए हैं। रसूल खुद बेटी का पुरस्कार लेने आए हैं, खुद अली आए हैं बेटी का पुरस्कार लेने के लिए। और रोने वाली माँ बहने यही रसूल की बेटी है। बाबे बताते रसूल अभी तो 3 दिन नहीं गुजरे थे कि जालिमों ने घर के दरवाजे पर लकड़ियों को जमा किया। बच्चे तो अभी बहुत छोटे छोटे हैं ना, लेकिन बीबी ने अपने मसाइब को मौला से भी छुपाया। क्यों छुपाया? बीबी देख रही थी अली खुद इतनी मुश्किल में है। बाबा के बाद लोगों ने अली को सलाम करना छोड़ दिया। मेरा मौला सलाम करे तो कोई जवाब सलाम नहीं दे रहा। बीबी अपनी मुसीबत मौला से नहीं बयान कर रही, और इसीलिए जब कब्र में फातिमा को उतार चुके मौला ने कहा था या रसूल अल्लाह अमानत को वापस दे दी गई है, अमानत वापस कर दी गई है। या रसूल अल्लाह अमानत ली थी तो सही व सालिम थी, वापस कर रहा हूँ तो पसलियाँ टूट चुकी है। या रसूल अल्लाह ये आपकी बेटी जो आपके पास आई है ना, इससे पूछना, ये आपको बताएगी आपकी वफात के बाद हम पर क्या क्या मसाइब डाले गए। फिर मौला कहते हैं या रसूल अल्लाह आप पूछना तो आपकी बेटी आपको बताएगी। आयतुल्लाह वहीद खुरासानी कहते हैं मौला ने क्यों ये कहा या रसूल अल्लाह आप पूछना, इसलिए कि बगैर पूछे सहरा व अबीहा व बालहा व बनीहा व सिर मुस्तौदा फीहा बेअदद मा अहत बिही इल्मुका। परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का। माबूद हमारे वक्त के इमाम के जहूर में ताजील फरमा। अजीजो बस दुआ कबूल होने का वक्त है, काफी देर से आप रो रहे हैं। खुदा किसी गम में न रुलाए अलावा गम सैयद शहदा के। लेकिन मेरी अजीज माँ बहने बस मसाइब के चंद जुमले, बीबी की वसीयत, अली गसलन फिल लैल, या अली मुझे रात की तारीकी में गसल देना, मुझे रात की तारीकी में कफन पहनाना, मुझे रात की तारीकी में दफन करना। ये बात तो समझ में आती है कि बीबी ने कहा अली मुझे रात की तारीकी में दफन करना, उन्हें ना आने देना जिन्होंने मेरा हक खाया है, मुझ पर जुल्म किया है।
ये बात तो समझ में आई, लेकिन बीबी आपने क्यों ये कहा गुस्सल फिल्म? ए अली, मुझे रात की तारीकी में गुस्सल देना। जवाब सुन सको मेरे ज़ादारो, मेरे छोटे इमाम ने जवाब दिया, अगर दिन में अली गुस्सल देते तो बर्दाश्त न कर पाते। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.